ब्रह्मांडी शक्तियां में आपका स्वागत है। बटुक भैरव मंत्र साधना, परेशानी मुक्त जीवन। विशेष नारायण द्वारा। सारांश: बटुक भैरव मंत्र साधना एक आपदा उद्धार बटुक भैरव मंत्र या संकट निवारण मंत्र है। ऐसा कहा जाता है कि कलयुग के वर्तमान समय में भगवान भैरव की साधनाएं सबसे आसान और सफल होने वाली हैं। बटुक भैरव मंत्र साधना एक आपदा उद्धार बटुक भैरव मंत्र या संकट निवारण मंत्र है। ऐसा कहा जाता है कि कलयुग के वर्तमान समय में भगवान भैरव की साधनाएं सबसे आसान और सफल होने वाली हैं। प्राचीन ग्रंथ शिव महापुराण में कहा गया है कि भैरव भगवान शिव का ही दूसरा रूप हैं और वह अपने भक्तों को गंभीर खतरों से बचाते हैं। शक्ति समागम तंत्र पाठ बताता है कि सबसे पहले भैरव कैसे प्रकट हुए। प्राचीन काल में आपदा नामक राक्षस ने बहुत कठोर तपस्या की और अमर हो गया। उसने अपनी शक्ति का उपयोग देवताओं और मनुष्यों को परेशान करने के लिए करना शुरू कर दिया। अंततः जब उसके अत्याचार असहनीय हो गए तो देवता एकत्र हुए और आपदा के जीवन का अंत करने का कोई उपाय सोचने लगे। उन्होंने मदद के लिए भगवान शिव से प्रार्थना की और जवाब में भगवान के रूप से एक दिव्य चमक प्रकट हुई। इसने 5 साल के बालक बटुक भिराय का रूप धारण कर लिया। साथ ही देवताओं के स्वरूप से दिव्य तेज भी निकलकर बटुक के स्वरूप में समाहित हो गया। इस प्रकार बालक बटुक को सभी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हुआ और वह अजय बन गया। बटुक भैरव ने राक्षस आपद का वध किया और वे आपदुद्धारक भैरव के नाम से जाने गए, अर्थात वह भैरव जिसने राक्षस आपद से छुटकारा दिलाया था। तभी से आपदा समस्याओं का पर्याय बन गई और भैरव ऐसे देवता हैं जो अपने भक्तों को जीवन की सभी समस्याओं से बचाते हैं। बटुक भैरव मंत्र साधना से लाभ: व्यक्ति के जीवन से सभी समस्याएं, बाधाएं और खतरे दूर हो जाते हैं। मानसिक रूप से शांति मिलती है और पारिवारिक जीवन में झगड़े और तनाव समाप्त हो जाते हैं। यदि कोई नियमित रूप से हर साल कम से कम एक बार इस साधना को आजमाता है तो वह भविष्य की समस्याओं से भी सुरक्षित रहता है। राज्य सत्ता को अपने अनुकूल बनाने के लिए और कोर्ट कचहरी के मुकदमों में विजय पाने के लिए इससे बढ़कर कोई साधना नहीं है। किसी का जीवन और संपत्ति सभी खतरों से सुरक्षित रहती है। मंत्र का जाप कैसे करें? रविवार के दिन स्नान करके ताजे साफ कपड़े पहनें। फिर अपने सामने रखे एक लकड़ी के आसन पर काले तिलों का एक ढेर बनाएं। उस पर बटुक भैरव यंत्र स्थापित करें। घी का दीपक जलाएं और फिर भगवान को फूल और सिंदूर चढ़ाएं। साधना में सफलता के लिए भगवान से प्रार्थना करें। फिर दोनों हथेलियों को जोड़कर भगवान के दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए इस प्रकार जप करें: भक्त्या नमामि बटुकं तरुन्नम त्रिनेत्रम काम प्रदान वर कपाल त्रिशूल दंडन भक्तर्ति नाश करण्ये दधातम करेशु तम कौस्तुभाभरण भूषित दिव्य देहम। फिर अपने दाहिने हाथ में चावल के कुछ दाने लें और अपनी समस्या स्पष्ट रूप से कहें। इसके बाद चावल के दानों को अपने सिर के चारों ओर घुमाएं और सभी दिशाओं में फेंक दें। फिर एक माला से निम्नलिखित मंत्र का 11 माला जाप करें: बटुक भैरव मंत्र। ह्री बटुकाय आपदस्थानाय कुरु कुरु बटुकाय ह्री स्वाहा। ओम ह्री बटुकाय आपदा उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्री ओम स्वाहा। ऐसा नियमित 7 दिनों तक करें। 7 दिनों के बाद यंत्र और माला को किसी तालाब या नदी में गिरा दें। जल्द ही अनुकूल परिणाम सामने आएंगे। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। धन्यवाद।